इसका बायोमेटल चेंज करना होगा, ठीक है। और ये फर्स्ट टाइमर, दूसरा तो लॉन्ग वीडियो नहीं बनाना, शॉर्ट। ये भी चेंज हुआ है, फिर भी आपका वही प्रो। ये थोड़ा खराब होता है ना तो परेशानी थोड़ा सा करता है। तो मतलब कंपनी से तो नहीं थे, हमको बोले कि हम कंपनी से आए, लेकिन उसमें कोई और भी तो